न जाने क्या खास बात है बारिश की कि इसके आते ही दिल बच्चा बन जाता है। मन करता है बारिश में खूब भीगूं, कभी मन करता है बारिश में खेलूं तो कभी मन करता है बारिश को पी लूं। सड़क के हर उस गड्ढे में कूदूं जहाँ पानी भरा है। इसकी आवाज जैसे अरिजीत सिंह के रोमांटिक गानों की तरह हो और बैकग्राउंड म्यूजिक में झिंगूर और मेंढक ने साथ दे दिया तो बस और कुछ नहीं चाहिए जीवन में सिवाय गर्मा गर्म पकौड़े और एक प्याली चाय के। आज भी जब बारिश आती है मन करता है लाइट चली जाए ताकि फुर्सत से बैठ के जिंदगी